दिस इज़ द फाइनल पेंट। होंडा सिटी 2007 मॉडल का फाइनल पेंट हो रहा है जी। ये देखें चारों तरफ से बंद करके। ये क्या डाला है? लैकर पेंट मार रहा है। ये पेंट मार दिया लैकर लैकर के धब्बे नहीं आते। स्पॉट नहीं आने चाहिए लैकर के। कितनी देर के बाद सूख जाएगा ये? आधे घंटे बाद बंद करने से जल्दी सूखेगा? अंदर गर्मी काफ़ी होगी है तो ये हीट इसके लिए अच्छी है।
2-3 स्टेप इसके बाद बाकी हैं। जब ये शाइन जिस तरह है यस ऑफ कोर्स। इसके बाद इसकी ना अभी ये सूखने देंगे, उसके बाद इसको रफ लगेगा, ज़ीरो का रेग मार लगेगा, ठीक है। फिर उसके बाद इसको गाड़ी को ना कंपाउंड होगी, फिर वॉश होगी, फिर पॉलिश होगी, फिर एंड होगी। वो वाला जो चमकीला होता है वो कब तक आता है? एंड पे। अच्छा, तो ये गाड़ी आपकी है माशाल्लाह। तो आपका कितना तकरीबन 2 लाख रुपया इस पे लग गया जी तकरीबन इसकी रिस्टोरेशन पे? ठीक, बहुत शौक़ से लगता है आपने ये गाड़ी रखी हुई है। वाला यूज़ हो रहा है गारंटी के साथ, उससे शाइन आता है। ये नुकसान नहीं होता है? बेटर यूज पे आओ। अभी क्यों रुक गए हैं आप? आवाज़ नहीं बढ़ने। हवा का प्रेशर बना रहे हैं। ये पीस पे लेकर लग गया है, इस पे रहता है।
क्या क्या डाल रहे हैं इसमें?